वेलकम टू माय चैनल दोस्तों। तो आज हम बात करते हैं छींक से जुड़े कुछ फैक्ट्स के बारे में। फैक्ट नंबर 1, छींकते समय हमारा दिल 1 सेकंड के लिए रुक जाता है। फैक्ट नंबर 2, आंखें खोलकर छींकना नामुमकिन है। फैक्ट नंबर 3, आप सोते हुए नहीं छींक सकते। फैक्ट नंबर 4, छींक की रफ्तार 100 मील होती है। फैक्ट नंबर 5, छींकते वक्त जो आवाज आती है वो हमारी नाक से नहीं बल्कि मुंह से आती है। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।